વેલકમ બેક રાજ્યમાં નવા શૈક્ષણિક સત્રનો આજે બીજો દિવસ છે પાંત્રીસ દિવસના ઉનાળુ વેકેશન બાદ શાળાઓ ફરીથી શરૂ થઈ છે સુરતની શાળામાં વિદ્યાર્થીઓમાં ભારે ઉત્સાહ જોવા મળ્યો તો શાળાના પ્રાંગણ વિદ્યાર્થીઓના કિલકિલાટથી ગુંજી तो बच्चों को एक तो ये इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि घर से आप लोग तो थोड़ा पहले निकलने की कोशिश करिए क्योंकि जितना भी सिग्नल आएगा रास्ते में आपको रुकना है और सिग्नल के फ़ायदे क्या है उस पर रुकने का फ़ायदा क्या है रेड लाइट का मतलब क्या है ग्रीन लाइट का मतलब क्या है ऑरेंज या ये, येलो लाइट का मतलब क्या है इन सब के बारे में उनको जानकारी दी जा रही है जेबरा क्रॉसिंग का क्या इम्पोर्टेंस है वो हम बच्चों को बता रहे हैं तो ये सारे टीचर्स अपने अपने कक्षा में बच्चों को के अंदर अवेयरनेस लेकर आ रहे हैं सर सेफ्टी में जैसे अगर पेरेंट्स ड्राइव करके आ रहे अभी छोटे बच्चे हैं तो या तो ये सेल्फ आते हैं या बस में है बस में है तो बच्चों को कोई टेंशन नहीं सेल्फ में है तो उनको यही बताया गया कि बेटा राइट टर्न लेफ्ट टर्न और अगर आपको स्ट्रेट जाना है तो किस ट्रैक में रहना चाहिए लेफ्ट में टर्न करना है तो किस ट्रैक में रहना चाहिए राइट में है तो किस ट्रैक में रहना चाहिए इसके बारे में शिक्षक उनको अवेयर करा रहे दिवस बाद ઉનાળુ વેકેશન જે છે તે પૂર્ણ થયું અને શાળાઓમાં વિદ્યાર્થીઓ ભારે ઉત્સાહ સાથે પહોંચ્યા છે શાળાના પ્રાંગણ વિદ્યાર્થીઓના કિલકીલાથી ગુંજી ઉઠ્યા છે તો રાજ્યમાં નવા શૈક્ષણિક સત્રનો આજે બીજો દિવસ છે